नमस्कार मित्रों आज हम अपने चैनल देसी आयुर्वेदिक नुस्खे पर आपके लिए खर्राटों से बचने के लिए आपकी जीवन शैली कैसी हो, क्योंकि हमारी जीवन शैली हमारी कई समस्याओं के लिए उत्तरदायी होती है। तो खर्राटे से बचने के लिए हमारी जीवन शैली कैसी हो, इस विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। परंतु मित्रों, हम अपने विषय को आगे बढ़ाएं इससे पूर्व आपसे निवेदन है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, जिससे कि हमारे अपलोड होने वाले नए वीडियो आपको आसानी से प्राप्त हो सकें। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको लाभदायक प्रतीत होती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें। दोस्तों, हमारा मानना है कि कई बार कुछ जानकारी हमें अच्छी नहीं लगती तो हम उसे वहीं छोड़ देते हैं, परंतु मित्रों, हो सकता है यह जानकारी किसी अन्य व्यक्ति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो। अतः मेरा आपसे निवेदन है कि आप हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर करें। दोस्तों, तो आइए आज बात करते हैं जीवन शैली के बारे में, क्योंकि जीवन शैली किसी भी समस्या के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। और खर्राटों की समस्या से बचने के लिए हमें नियमित एक्सरसाइज करनी चाहिए। शरीर के हर भाग जैसे हाथ, पैर और एब्स की एक्सरसाइज करने से सारी मांसपेशियां टोन हो जाती हैं। गले की मांसपेशियों की एक्सरसाइज होती है, इससे खर्राटे भी कम आते हैं। दोस्तों, आपने कभी गौर किया हो तो खर्राटे लेने वाले लोग अधिकतर मोटापे से ग्रस्त होते हैं। मोटे लोगों के गले के आसपास बहुत अधिक वसा युक्त कोशिकाएं जमा हो जाती हैं, जिनसे गले में सिकुड़न होती है। इससे ही खर्राटे की ध्वनि निकलती है। यह हवा के रास्ते को भी रोकता है, जिससे भी सोते वक्त खर्राटे अधिक होते हैं। अगर आप खर्राटे से छुटकारा चाहते हैं तो वजन जरूर घटाएं। दोस्तों, अगर आप अपनी तकिया के खोल को समय समय पर बदलते या साफ नहीं करते हैं तो हो सकता है कि आपके खर्राटों की वजह यह भी हो। कई बार सिर की रूसी या बाल तकिया पर गिरे होते हैं। यह कई सूक्ष्म जीवों के लिए जमीन तैयार कर देते हैं। जब आप सांस लेते हैं तो ये एलर्जी शरीर की श्वास संबंधी क्षमताओं को खत्म कर देती है। इससे निद्रा अश्वसन या स्लीप एपनिया की समस्या होती है और खर्राटे तेज हो जाते हैं। दोस्तों, वैसे तो पीठ के बल सोना ही आदर्श तरीका है, लेकिन कई बार इस मुद्रा में सोने से खर्राटों की आशंका बढ़ जाती है। इस मुद्रा में तालू व जीभ गले के ऊपरी भाग पर होते हैं। इससे ऊंची पिच में ध्वनि उत्पन्न होती है और यह खर्राटों में तब्दील हो जाती है। अगर आप करवट के बल सोएंगे तो खर्राटों की आशंका कम होगी। दोस्तों, रात में देर रात तक जागने के कारण भी खर्राटे आने लगते हैं। दोस्तों, सोने के लिए अगर आप नींद की गोलियां या फिर शराब आदि का प्रयोग करते हैं तो बंद कर देना चाहिए, क्योंकि इससे भी खर्राटे आते हैं। दोस्तों, धूम्रपान छोड़ दें। यदि आप धूम्रपान करते हैं तो आपके खर्राटों की संभावना अधिक होती है। स्मोकिंग वायुमार्ग की झिल्ली में परेशानी पैदा करता है। इससे नाक और गले में हवा पास होना रुक जाता है। धूम्रपान का फेफड़ों पर सीधा प्रभाव पड़ता है। इससे फेफड़े की क्षमता पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। कभी कभी धूम्रपान करने वाले व्यक्ति को सोते वक्त ऑक्सीजन की कमी लगती है। इस स्थिति को स्लीप एपनिया यानी निद्रा अश्वसन कहते हैं। इस स्थिति में कई बार ऑक्सीजन प्राप्त करने के लिए भी शरीर खर्राटे लेता है। दोस्तों, खर्राटे को रोकने के लिए आप व्यायाम और योग की सहायता ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आप साइनस के मरीज हैं तो हमेशा सावधानी बरतें। यदि आपको जुकाम है या साइनस बढ़ने से परेशान हैं तो सोने से पहले भाप जरूर लें। इससे सारी गंदगी बाहर आ जाएगी और सांस लेने में आसानी होगी। मित्रों, हमारे इस चैनल पर आपको दी गई जानकारी
यदि लाभदायक महसूस हो तो हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर करें। धन्यवाद।